भीलों का जीवन सिर्फ जंगलों और गीतों में नहीं बसा। उनका असली रिश्ता तो धरती से है। यह धरती ही उनकी माँ है, जन्म देती है, पालती है और अंत में अपनी गोद में शरण देती है। और इसी धरती से जुड़ा है एक अनोखा शब्द, हलमा। हलमा सिर्फ एक परंपरा नहीं है, ये भीलों का जीवंत दर्शन है। जब किसी गांव में किसी किसान के खेत में कोई संकट आता है, सूखा, बाढ़ या फसल की बर्बादी, तो हलमा बुलाया जाता है। ये हलमा एक आह्वान है, एक पुकार है कि पूरा समाज एकजुट होकर उसकी मदद करे। ये हलमा ही है जिसने सिखाया कि धरती सिर्फ फसल देने वाली भूमि नहीं, ये रिश्तों की बुनियाद भी है। ये हलमा ही है जिसने भील समाज को टूटने नहीं दिया। खेती भी भीलों के लिए एक पूजा है। जब बीज बोया जाता है तो उसके साथ मंत्र के समान लोकगीत गूंजते हैं, गीत जो बीज को भरोसा दिलाते हैं कि वो इस धरती में सुरक्षित है, वो फलने फूलने के लिए स्वतंत्र है। खेत सिर्फ अन्न का स्रोत नहीं, ये उनके देवताओं का आंगन है। हर फसल के साथ एक कथा जुड़ी है, हर पेड़ पौधे के साथ एक गीत। मक्का, ज्वार, बाजरा ये सिर्फ अनाज नहीं, ये भीलों के जीवन की धड़कन है। जब फसल लहलहाती है तो भील अपने देवताओं को धन्यवाद देते हैं। जब सूखा पड़ता है तो धरती से माफी मांगते हैं। उनकी खेती में विज्ञान से ज्यादा विश्वास है और यही विश्वास उनके गीतों में, उनकी प्रार्थनाओं में प्रवाहित होता है। भीलों के पर्व किसी कैलेंडर के पन्नों से तय नहीं होते, उनके त्योहार धरती की सांसों से निर्धारित होते हैं।